सो डियर स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डायस्टोलिक हार्ट साउंड। ठीक है, तो हमने पढ़ा था कि जो मर्मर्स होते हैं, ठीक है, वो हमारे पास सिस्टोलिक होते हैं। मर्मर्स जो होते हैं हमारे पास, मर्मर्स सिस्टोलिक होते हैं, जो सिस्टोल के दौरान पैदा होते हैं। ठीक है, एंड सेकंड नंबर पे हमारे पास डायस्टोलिक होते हैं। ये दो मेन टाइप्स हैं मर्मर की। ठीक है, फिर इनको हम क्या करते हैं, मजीद डिवाइड करते हैं। तो कल हमने सिस्टोलिक मर्मर के बारे में पढ़ा था जी। ठीक है, तो जैसे कि एयोटिक स्टेनोसिस में होते हैं, मिट्रल ट्राइकस्पिक रिगर्गिटेशन में होता है, और मिट्रल प्रोवाल प्रोलेप्स में होता है, एंड वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट में होता है। आज हम डायस्टोलिक मर्मर्स के बारे में बात करेंगे कि कौन से वो प्रॉब्लम हैं जिनमें डायस्टोलिक मर्मर होता है। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल द डिजीज दैट वी हैव इज अयोटिक रिगर्गिटेशन। ठीक है, अयोटिक रिगर्गिटेशन में हमारे पास जो मर्मर होते हैं वो डायस्टोलिक मर्मर होते हैं। नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो दैट हाउ अयोटिक रिगर्गिटेशन अपीयर्स। तो अयोटिक रिगर्गिटेशन में क्या होता है, लेफ्ट से ये हमारे पास लेफ्ट वेंट्रिकल है। ठीक हो गया, जब ये लेफ्ट वेंट्रिकल अयोटा के अंदर ब्लड पंप करता है, ये क्या हो गया हमारे पास अयोटा। ठीक है, तो जब लेफ्ट वेंट्रिकल अयोटा के अंदर ब्लड को पंप करता है तो ये ब्लड जो है अयोटा के अंदर चला जाता है। ठीक है, लेकिन जब फिर ये दोबारा डायस्टोल करता है तो ब्लड जो है यहाँ पे थोड़ा सा वापस आ जाता है अयोटा के रेजिस्टेंस की वजह से या इलास्टिसिटी की वजह से। लेकिन फिर क्या होता है कि अयोटिक वाल जो है क्लोज हो जाता है और ये ब्लड जो है अंदर लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर नहीं आ सकता। तो यहाँ पर अयोटा के अंदर थोड़ा प्रेशर भी इंक्रीज हो जाता है, और जिसको हमने पढ़ा था कि ये डाइक्रोटिक नाज बनाता है, दैट इज़ द प्रेशर ऑफ अयोटा। तो यहाँ पे नॉर्मल हमने डिस्कस की, लेकिन अगर खुदा न खास्ता किसी पेशेंट के अंदर प्रॉब्लम आ जाए तो अयोटिक जो रिगर्गिटेशन है वो क्या होगा, वो हो जाएगा। और इसमें क्या होता है कि जब डायस्टोल होता है तो ये ब्लड लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर आता है। ठीक है, सो ड्यूरिंग द डायस्टोल द ब्लड विल कम इनसाइड द लेफ्ट, और इस दौरान जो मरमर पैदा होता है उसको हम क्या कहते हैं, डी क्रीसेंडो मरमर। ठीक है, तो ये जो मरमर होता है उसको हम बोलते हैं डी क्रीसेंडो, यानी क्रीसेंडो एंड डी क्रीसेंडो हमने बात की थी। तो ये जो डिक्रीजिंग होता है इसको हम डी क्रीसेंडो बोलते हैं। ठीक है, तो इस दौरान हमारे पास कुछ मर्मर्स पैदा होते हैं। ये ब्लड जो अंदर की तरफ आता है ये इस इंटीरियर मिट्रल वाल जो होता है, यहाँ पे मिट्रल वाल भी होता है। ठीक है, ये मिट्रल वाल यहाँ पे होता है, तो ये जो ब्लड अंदर की तरफ आता है लेफ्ट वेंट्रिकल के, तो ये जो ब्लड है ये ब्लड जो है हीट करता है इंटीरियर लीफलेट को। ठीक है, जो मिट्रल वाल का अंदर जो लीफलेट होते हैं, तो मिट्रल वाल के जो इंटीरियर लीफलेट्स हैं, इट इज़ हीटन बाय द ब्लड, एंड दिस प्रोड्यूस अ साउंड विच इज कॉल्ड एज ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर। ठीक है, बिकॉज ऑफ द वाइब्रेशन। ठीक है, तो ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर इसमें भी होता है। ठीक है, ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर। तो आपको यहाँ तक ये समझना है कि ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर जो है किस तरह से प्रोड्यूस होता है। ठीक है, तो ये जब हमारे पास ब्लड आते हैं तो ये इंटीरियर लिफ्टर को हिट करते हैं, एंड दैट प्रोड्यूस अ साउंड ड्यूरिंग दैट प्रोड्यूस अ वाइब्रेशन प्रोड्यूसिंग अ मर्मर विच इज नोन एज ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर। ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर। तो यहाँ पे अयोटा के अंदर जो रिगेटेशन हो जाते हैं तो उसमें हमारे पास एक ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर पैदा होता है, और एक दूसरा जो होता है वो क्या होता है, डायस्टोलिक मर्मर। ठीक है, डायस्टोलिक मर्मर। तो ये हमारे पास क्या होता है, हाइयोटिक रिगर्गिटेशन के अंदर पैदा होता है। ठीक हो गया, इसमें अब कुछ साइंस वगैरह होंगे जो हम डिस्कस करेंगे। ठीक हो गया, ठीक है, तो लेट्स से यहाँ पे डिस्कस करते हैं। अर्ली डायस्टोलिक मर्मर होता है, ठीक हो गया, और डिक्रीसेंडो मर्मर होता है, हाई पिच इन दैट इज ब्लोइंग मर्मर, एंड दिस इज बेस्ट हर्ट एट द बेस। तो बेस को हमने डिस्कस किया था, ये वाला रीजन जो है ये बेस है, एंड अयोटिक रूट डायलाटेशन जो अयोटा है यहाँ पे, यहाँ ये जो एरिया है इसको हम अयोटिक रूट बोलते हैं। ठीक है, ये वाला ये जब डायलेट हो जाता है तो इस वजह से क्या होता है, अयोटिक रिगर्गिटेशन होता है। ठीक है, और इट इज़ आल्सो हार्ट लेफ्ट स्टर्नल बर्ल इन केस ऑफ दिस इज अ वल्वुलर डिजीज। तो ये जो मर्मर हैं एक ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर है और एक डायस्टोलिक मर्मर है। ठीक है, ये लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर पे या बेस पे मैक्सिमम नज़र आते हैं, जो हैं सुन सकते हैं हम। ठीक है,
तो इसके बाद हमारे पास यहाँ पे काजेज हैं। काजेज ऑफ aortic regurgitation इंक्लूड बाय द नेम ऑफ, इट इज़ रिमेंबर्ड बाय द नेम ऑफ बियर। नंबर एक, बाइकास्पिड aortic wall, यानी ट्राइकास्पिड की बजाय दो वॉल कास्प्स होंगे इस वॉल के अंदर। इंडोकार्डाइटिस, इन्फेक्टिव इंडोकार्डाइटिस की वजह से भी aortic regurgitation हो सकते हैं। aortic root dilatation, aortic root dilatation क्या है, ये है लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। ये aortic, ये हो गया हमारे पास आयोटा है। तो ये जो है ये क्या है, एयोर्टिक रूट हैं। अगर ये हमारे पास क्या हो जाए, डायलेट हो जाए, तो ब्लड जो है रिगरगिटेट होगा, दैट इज काजिंग एयोर्टिक रिगरगिटेशन। इसी के अलावा जो है रियूमेटिक फीवर जो है, इट इज़ आल्सो अ काज ऑफ एयोर्टिक रिगरगिटेशन। अब ये आयोटिक रिगर्गिटेशन के अंदर हमारे पास जो पल्स होगा वो वाइड पल्स प्रेशर होगा। पिस्टल शॉर्ट फीमोरल पल्स एंड पल्सिंग नेल बेड, दैट इज कॉल्ड एज अ क्विक पेसाइन। इसके बाद हमारे पास कोरिगन पल्स होगा, इसमें हाइपर डायनामिक पल्स एंड हेड बॉबिंग होगा व्हेन सीवियर एंड क्रोनिक, कैन प्रोग्रेस टू लेफ्ट हार्ट फेलियर, ठीक है। अब इसके बाद, अब यहाँ पे ये कुछ चीज़ें जो हमने पढ़ ली हैं, लेकिन इसको हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं, ठीक है। एक तो इसमें पल्स जो प्रेशर जो होगा वो वाइड होगा। इसके बाद इसमें एक और चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, पिस्टल शॉर्ट फीमोरल पल्स, पिस्टल शॉर्ट फीमोरल पल्स, यानी जो फीमोरल आर्टरी हैं उसमें जो है पल्स जो है वो तेज़ होगा, और इसको हम क्या बोलते हैं, पिस्टल शॉर्ट फीमोरल पल्स। और एक साइन इसको हम नाम देते हैं, एंड दैट इज कॉल्ड एज अ ट्रेबी साइन। तो पिस्टल शॉर्ट फीमोरल पल्स is a sign which is called as a Trabi sign, and this is let discussed over here। तो इसमें क्या होता है, सिस्टोलिक पिस्टल शॉर्ट साउंड इज caused by the arteries रिपीट डिस्टेंशन, यानी जो साउंड होता है जिसको हम पिस्टल शॉर्ट साउंड बोलते हैं, ये जो फीमोरल आर्टरी है उसकी रिपीट डिस्टेंशन की वजह से होती हैं। एंड सेकंड क्या होता है, फेंटर डायस्टोलिक साउंड, इसमें एक दूसरा डायस्टोलिक साउंड होता है, दैट इज बिकॉज ऑफ रिपीट चेंज इन द आर्टेरियल वॉल टेंशन। तो एक तेज साउंड होता है और एक दूसरा स्लो होता है, यानी सिस्टोलिक पिस्टल शॉट जो होता है वो रिपीट डिस्टेंशन ऑफ द फीमोरल आर्टरीज की वजह से होते हैं, विच इज कॉल्ड एज अ ट्रेबी साइन। तो इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रेबी साइन का नाम जो है देते हैं, ठीक है। दूसरा जो साइन हमारे पास है वो है क्विंकी पल्स। इसमें क्या होता है कि जो पल्सिंग नेल बेड, जो नेल होते हैं वो क्या होते हैं, पल्सटाइल से होते हैं, ठीक है। सो दैट इज कॉल्ड एज अ क्विंकी साइन। इसके बाद हमारे पास एक मुलर साइन भी होता है। इसमें इसमें मुलर साइन जो है वो क्या होता है, मुलर साइन में क्या होता है, पल्सेशन ऑफ ओव्यूला, जो ओव्यूला होता है वो क्या होता है, पल्सेट करता है, ठीक है। एंड दैट इज गिवन नेम ऑफ मुलर साइन है। इसके बाद हाइपर डायनामिक पल्स होता है। हाइपर डायनामिक पल्स जो होता है इसको हम कोरिगन पल्स बोलते हैं, ठीक है। तो कोरिगन पल्स और हाइपर डायनामिक पल्स ये जो हैं सेम चीज़ें हैं। ये क्या होता है, ठीक है। तो फ्रैंक स्टार्लिंग लॉ के मुताबिक जब इन डायस्टोलिक वॉल्यूम जो होता है लेफ्ट वेंट्रिकल का इंक्रीज होता है एयोटिक रीगर्गिटेशन में, तो इसमें लेफ्ट वेंट्रिकल का जो वॉल्यूम है ये अगर इंक्रीज होता है तो स्टर्लिंग लॉ के मुताबिक फोर्स ऑफ कंट्रैक्शन भी ज़्यादा होगा, ठीक है। एंड फोर्स ऑफ कंट्रैक्शन जब ज़्यादा होगा तो इस वजह से हमारे पास पल्स जो होता है वो ज़्यादा होगा, एंड दैट इज कॉल्ड कोरिगन पल्स। एंड दिस इज सीन ऑन आर्म एलिवेशन एबो द लेवल ऑफ हेड, ये अक्सर जब हम आर्म को ऊपर करते हैं लेवल से तो इसमें ये हम देखते हैं। तो that is called as a Corrigan pulse, you can see watch a video on YouTube for this। तो इसमें ये हो गया, ठीक हो गया। हाइपर डायनामिक पर एंड हेड बोबिंग होता है, ठीक है। इसमें हेड जो होता है बोबिंग करते हैं, यानी हेड बोबिंग का मतलब है कि ये पेशेंट इज मूविंग हेड टू एंड फ्रो, एंड दिस इज आल्सो गिवन अ नेम ऑफ अ साइन दैट इज कॉल्ड एज अ डी मोसिट साइन, ठीक है। तो डी मोसिट साइन इसको हम बोलते हैं, ठीक है। सो अगर हेड बोबिंग है तो दैट इज आल्सो गिवन अ नेम, दिस इज आल्सो अ साइन दैट इज डी मोसेट साइन, ठीक है। डी मोसेट साइन इज व्हाट व्हेन अ पेशेंट इज मूविंग head to and fro, so this is the
डी मोसट साइन। ओके, तो ये क्या है हमारे पास डी मोसट साइन है। एंड यहाँ पे उन्होंने फिर क्या लिखा है, कैन प्रोग्रेस टू लेफ्ट हार्ट फेलियर। ठीक है, लेफ्ट हार्ट फेलियर भी हो सकते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास क्या है, अयोटिक रीगर्गिटेशन है। इसमें S1 एंड S2, फिर ये हमारे पास इसमें साउंड है। तो ऑस्टिन फ्लिंट साउंड जो है ये अपने याद रखना है कि इसके अंदर जो है ऑस्टिन फ्लिंट जो मर्मर है वो प्रोड्यूस होता है। और इसके बारे में आप एक बात याद रखें कि ये जो ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर है, दिस इज़ अ मिड डायस्टोलिक मर्मर। ठीक है, तो जो मेन मर्मर होते हैं वो अर्ली डायस्टोलिक होते हैं। जो अर्ली डायस्टोलिक मर्मर होते हैं, दिस इज़ द मेन मर्मर, ये मेन मर्मर हैं। ठीक है, यानी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये हैं। लेकिन हमारे पास जो ऑस्टिन फ्लिंट मर्मर हैं, दिस इज़ द मिड डायस्टोलिक मर्मर, दिस इज़ मिड डायस्टोलिक मर्मर। तो दिस इज मिड डायस्टोलिक मर्मर। ठीक हो गया, तो दिस इज दी अयोटिक रीगर्गिटेशन। इसके अलावा हमारे पास क्या है, मीट्रल स्टीनोसिस है, जब मीट्रल वाल के अंदर स्टीनोसिस हो जाए। ठीक हो गया, हमारे पास व्हाट इज मीट्रल स्टीनोसिस। मीट्रल स्टीनोसिस में मीट्रल जो वाल होता है उसकी जो कैलिबर होता है वो क्या होता है, डिक्रीज होता है। ठीक है, जो मिट्रल वाल है उसका जो ऑरिफिस है वो क्या होता है, नॉर्मली हमारे पास तकरीबन 4 to 6 सेंटीमीटर की होता है। लेकिन जब ये हमारे पास डिक्रीज हो जाए इससे, तो इसको हम क्या बोलते हैं, मिट्रल स्टीनोसिस। लेट्स से इफ इट इज लेस देन 1.5 सेंटीमीटर क्यूब, देन दिस इज द सीवियर मिट्रल स्टीनोसिस। मिट्रल स्टीनोसिस सीवियर होता है अगर ये 1.5 से कम हो जाए। तो इसमें हमारे पास जो साउंड होता है इसको हम ओपनिंग स्नैप बोलते हैं। ओ एस का मतलब क्या होता है, ओपनिंग स्नैप। तो ओपनिंग स्नैप जो है इसमें प्रोड्यूस होता है। अब इसमें ओपनिंग स्नैप किस तरह प्रोड्यूस होता है, ये हमारे पास क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल हैं। ये जो है हमारे पास क्या है, लेफ्ट एट्रियम है। ये हमारे पास है मिट्रल वॉल, ये क्या है, अयोर्टा है। तो लेट से जब हमारे पास क्या होता है, डायस्टोल होता है, तो डायस्टोल में हमारे पास ब्लड जो है आता है लेफ्ट एट्रिया से लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर। ठीक है, ब्लड कम फ्रॉम लेफ्ट वेंट्रिकल, लेफ्ट एट्रियम इनटू द लेफ्ट वेंट्रिकल। लेकिन इस केस में ब्लड जो है इस इजीली नहीं आ सकता, और ये जो है सख्त होता है। ठीक है, तो ब्लड जो है इनिशियली आसानी से नहीं आ सकता, लेकिन फिर क्या होता है, अचानक ये ओपन हो जाते हैं और ये अचानक से ब्लड जो है आ जाता है, और इस वजह से जो ब्लड मार्मर है उसको वो प्रोड्यूस होते हैं जिसे हम ओपनिंग स्नैप कहते हैं। ठीक है, तो ओपनिंग स्नैप इज प्रोड्यूस बाय द ओपनिंग ऑफ द मिट्रल वॉल। ठीक है, सो मर्मर appears once mitral valve open with more force during the atrial systole। ठीक हो गया, जब एट्रियल सिस्टोल करता है तो इस वजह से मिट्रल वाल्व बाद में खोल जाता है, एंड दैट इज प्रोड्यूसिंग अ मर्मर विच इज नोन एज ओपनिंग स्नैप। सो दैट विल बी ओपनिंग स्नैप एंड दिस विल बी लाउड ओपनिंग स्नैप। तो ये ओपनिंग स्नैप जो है हमारे पास इस तरह से प्रोड्यूस होता है। अब यहाँ पे ये जो प्रोड्यूस होता है ना, ये S1 हो गया। ठीक है, S1 कब होता है, जब मिट्रल वाल और ट्राइकास्पिड वाल एट्रियल वेंट्रिकुलर सिस्टोल के दौरान क्लोज हो जाते हैं। अब हमारे पास क्या होता है, S2 होगा, डायस्टोल हो जाएगा। डायस्टोल होता है, जब डायस्टोल होता है तो फिर अयोटिक एंड पल्मोनरी वाल क्लोज होंगे। अब यहाँ पे मिट्रल वाल का ओपन होना है, लेकिन मिट्रल वाल चूंकि स्टीनोस्ड है तो इसमें क्या होता है, ब्लड आसानी से लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर नहीं आ सकता इसके थ्रू, तो ये इनिशियली बंद होता है, लेकिन फिर अचानक ओपन हो जाता है और फिर हम इसके बाद ओपनिंग स्नैप हो जाता है। ठीक हो गया, और ये हमारे पास एक मर्मर प्रोड्यूस करता है। अब यहाँ पे एक बात नोट कीजिए कि जो मर्मर का सिवियरिटी है ये डिपेंड करता है डिस्टेंस बिटवीन S2 एंड ओपनिंग स्नैप। ये जो ओपनिंग स्नैप और S2 के दरमियान डिस्टेंस है ये सिवियरिटी को रिप्रेजेंट करता है, और ये कुछ इस तरह से होगा कि जो सिवियरिटी है मिट्रल स्टीनोसिस की सिवियरिटी
of mitral stenosis. Severity of mitral stenosis is inversely proportional to distance या gap between S2 and opening snap. तो जो ओपनिंग स्नैप है और उसके S2 के दरमियान अगर डिस्टेंस या गैप जो है कम होगा तो सिवियरिटी जो है वो ज़्यादा होगी। ये बात हमने नोट करना है, ठीक है। सो दिस इज़ नीड टू बी दिस, यू शुड रिमेंबर दिस थिंग, ठीक है। यहाँ पे डिस्कस करते हैं। तो फॉलो ओपनिंग स्नैप के बाद क्या होता है, जैसे डिले, रम्बलिंग, मिड टू लेट मर्मर होता है, ठीक है। यानी ओपनिंग स्नैप के बाद डायस्टोलिक मर्मर प्रोड्यूस होता है एंड डिक्रीज इंटरवल बिटवीन S2 एंड कोरिलेट विद इंक्रीज सिवियरिटी। इसका मतलब क्या है कि जब इन S2 और ओपनिंग स्नैप के दरमियान डिस्टेंस कम होगा तो सिवियरिटी जो है ज़्यादा होगी। लेड टू हाईली स्पेसिफिक सिक्यूल ऑफ रिमेटिक फीवर की वजह से होता है। क्रोनिक मिट्रल स्टेनोसिस कैन रिजल्ट इन लेफ्ट एट्रियल डायलेटेशन हो सकते हैं और परमुनरी कंजेशन हो सकता है। यानी लेफ्ट एट्रिया के अंदर अगर प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा तो जो लेफ्ट एट्रिया को ब्लड आता है लंग से, वो लंग जो है ब्लड लेफ्ट एट्रियम के अंदर ज़्यादा नहीं आ पाएगा और फिर बैकवर्ड फ्लो जो है लंग के अंदर बढ़ जाएगा और कंजेशन ऑफ द पल्मोनरी सिस्टम विल हैपन। एट्रियल फिब्रिलेशन हो सकते हैं, ठीक है। एंड ऑर्टनर सिंड्रोम हो सकते हैं। ऑर्टनर सिंड्रोम क्या होता है, जब लेफ्ट एट्रिया इनलारो ओके क्या बनाता है, प्रेशर क्रिएट करता है एंड लाइट काज प्रेशर ऑन द लारेंजियल नर्व एंड रिजल्ट इन द हार्शनेस ऑफ वॉइस। हिमेप्टोसिस भी हो सकती हैं एंड राइट हार्ट फेलियर भी इसकी वजह से हो सकते हैं बिकॉज ऑफ पल्मोनरी कंजेशन। ओपनिंग स्नैप is produced due to abrupt halt, यानी decrease in the stoppage in the leaflet motion in the diastolic after repeat opening and due to fusion at left leaflet tip। ठीक हो गया। जो मैंने वो रीज़न बता दिया वो आपको याद आ जाने कि जो मिट्रल वाल्व अचानक से ओपन हो जाता है। यहाँ पे लेफ्ट एट्रियल प्रेशर इज मोर देन राइट लेफ्ट वेंट्रिकल प्रेशर ड्यूरिंग सिस्टोल। सिस्टोल के अंदर ड्यूरिंग द सिस्टोल जो लेफ्ट वेंट्रिकल है उसका प्रेशर क्या होगा, लेफ्ट एट्रिया से ज़्यादा कम होगा, ठीक है। यानी लेफ्ट एट्रियल का प्रेशर जो है वो ज़्यादा होगा लेफ्ट वेंट्रिकल के प्रेशर के मुकाबले में, क्योंकि ब्लड जो है लेफ्ट एट्रिया के अंदर फंसा हुआ है। इसके बाद हमारे पास है पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस। पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस क्या है, लेट्स से दिस इज दी, ये जो है हमारे पास क्या है, लेट्स से दिस इज आयोटा और ये क्या है हमारे पास, पल्मोनरी आर्टरी हैं। ये जो है हमारे पास पल्मोनरी आर्टरी हैं। ये पल्मोनरी आर्टरी राइट वेंट्रिकल से आता है और ये जो आयोटा है वो लेफ्ट वेंट्रिकल से आता है। ये तो आप लोगों को पता है, ये बार बार हम डिस्कस नहीं करेंगे। यहाँ पे एक कनेक्शन होता है विच इज प्रेजेंट बिटवीन द आयोटा एंड पल्मोनरी आर्टरी एंड दैट इज कॉल्ड एज अ पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस। तो हमने पढ़ा था कि बर्थ से पहले ये तो नॉर्मली ओपन होता है लेकिन आफ्टर द बर्थ इट क्लोजेज, ठीक है, एंड इट फॉर्म लिगामेंटम आर्टेरियोसिस। लेकिन अगर ये ओपन रह जाए बर्थ के बाद भी तो इसको हम क्या बोलते हैं, पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस। सो दिस इज द एबनॉर्मल। तो पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस जो है इसको हम बोलते हैं, ठीक है। और इसमें मशीन लाइक मर्मर प्रोड्यूस होता है, ठीक है। दिस प्रोड्यूस अ साउंड दैट इज कॉल्ड एज अ मशीन लाइक मर्मर एंड दिस इज बेस्ट हर्ड एट लेफ्ट इंफ्राक्लेविकुलर एरिया, ठीक हो गया। तो लेफ्ट इंफ्राक्लेविकुलर एरिया पे जो है ये प्रोड्यूस होता है लाउडेस्ट एट S2। तो कंटिन्यूस मर्मर जो है ये कौन सा मर्मर होता है, दैट इज प्रोड्यूस या हर्ड कंटिन्यूस मर्मर जो होता है ये हम सुन सकते हैं हर्ड बोथ ड्यूरिंग सिस्टोल एंड डायस्टोल। ये हम डायस्टोल और सिस्टोल दोनों के दौरान सुन सकते हैं। तो असल में ये जो कंटिन्यूस मर्मर हैं ये इसको हम जनरल नाम जो देते हैं वो हैं पेन सिस्टोलिक
या होलोसिस्टोलिक मार्मर, ओलोसिस्टोलिक मार्मर, ठीक है। जो होलोसिस्टोलिक मार्मर हैं या पेन सिस्टोलिक मार्मर हैं, ये जो हैं इसका जो एक टाइप है वो है कंटिन्यूस मार्मर, ठीक हो गया। इस कंटिन्यूस मार्मर को हम एक दूसरा नाम भी देते हैं, आल्सो आल्सो नोन एज गिब्सन मार्मर, ठीक है। इसको हम गिब्सन मार्मर भी बोलते हैं। गिब्सन मार्मर is also given a name to this. So this is best heard at left infraclavicular area, ठीक है। infraclavicular area पे इसको हम बेहतर सुनते हैं, and often due to congenital rubella या जो या प्री मेच्योरिटी, यानी जो पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसिस के मोस्ट कॉमन क्या है, कंजेनिटल रूबेला जो सिंड्रोम भी बनाते हैं, इसका एक कंपोनेंट क्या है, कंजेनिटल रूबेला सिंड्रोम जो है इसका एक कंपोनेंट क्या है, पीडीए है। तो ये रूबेला वायरस की वजह से अगर कोई आपसे पूछ ले कि विच वायरस रूबेला काज विच कार्डियक प्रॉब्लम, तो आपने जवाब देना है पेटेंट डक्टस आर्टीरियोसिस। यू नीड अ पेटेंट फॉर दैट मशीन दैट इज़ अ निमोनिया। तो पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस में यहाँ पे सिंपल ये चीज़ है कि विच टाइप ऑफ मर्मर इज प्रोड्यूस विच इज कॉल्ड एज अ कंटिन्यूस मशीन लाइक मर्मर, एंड इसको हम क्या बोलते हैं, गिब्सन मर्मर भी बोलते हैं, एंड दैट इज एक्चुअली पेन सिस्टोलिक या ओलोसिस्टोलिक मर्मर। तो पेन सिस्टोलिक और ओलोसिस्टोलिक मर्मर कौन से होते हैं, वो मर्मर जो हम सिस्टोल और डायस्टोल इन दोनों के दौरान सुनते हैं। एंड व्हाट इज द पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस, पीडीए क्या है, जो कनेक्शन है आफ्टर द बर्थ बिटवीन द पल्मोनरी आर्टरी एंड द आयोटा। सो दिस इज कॉल्ड एज अ पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस।